दोस्तों, आप जो ऑपरेटर हो या ड्राइवर हो, कोई भी बिगर बिगर एसी के मशीन मत पकड़ना। जो आज की डेट में इतनी गर्मी पड़ रही है, गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है और गर्मी से अपनी हालत ख़राब हो सकती है। इसलिए बोल रहा हूँ आपको पता होगा। देखो, इसमें तो मशीन में एसी नहीं है तो हमें तो शीशे खोल के चलानी पड़े। यहाँ का शीशे खोल रखा है, ऊपर का शीशे खोल देंगे और खिड़की खोल रख के चला रखी है। आप भी बिगर एसी की मशीन मत पकड़ना और नई मशीन पकड़ना है जिसमें एसी हो। वो अब तो एसी आ रही है मशीनों में,